कभी सोचा है कि सैकड़ों टन वजन वाले विशाल माइनिंग ट्रक जो खदान में आराम से दौड़ते हैं, उन्हें एक जगह से दूसरी जगह ले जाते समय सड़क पर चलाया क्यों नहीं जाता? असल में जब इन ट्रक्स को दूसरी माइनिंग साइट पर ले जाया जाता है तो इन्हें खुद चलाने के बजाय विशाल हैवी ड्यूटी ट्रेलर्स पर लाद कर ले जाया जाता है। इसकी सबसे बड़ी वजह है इनका जबरदस्त वजन। एक बड़ा माइनिंग ट्रक लगभग 300 से 400 टन भारी हो सकता है। अगर इतना भारी व्हीकल आम सड़क पर चले तो सड़कें टूट सकती हैं, नीचे बनी पाइपलाइंस और नाले की लाइंस डैमेज हो सकती हैं और ब्रिजेस भी इतना भारी वजन सहन नहीं कर पाएंगी। यही कारण है कि इन्हें खास ट्रांसपोर्ट ट्रेलर्स पर रखा जाता है। इन ट्रेलर्स में बहुत सारे व्हील्स लगे होते हैं जो पूरे वजन को बड़े हिस्सों में फैला देते हैं, जिससे किसी एक जगह पर ज्यादा वजन नहीं पड़ता और सड़कें सुरक्षित रहती हैं।